अक्सर मैं और मेरी तन्हाई बातें करते हैं क्योंकि गर्लफ्रेंड तो है नहीं मेरे पास। अच्छा ये 1 2 3 क्या हो गया? क्या लिखा? छी! सिगरेट पीने का टाइम हो गया। मैं कम से आगे बेवकूफ हाइक का ही पूछेगा। पता है मुझे इसके बारे में। पूछूं या नहीं पूछूं, हाइक के बारे में चिढ़ जाता है साला। पता था कुत्ते की पूंछ है। अच्छी हाइक क्या देनी, साला ने मुंह गीला कर दिया। इसकी माँ का शारा पोवा। लग गए नहीं भाई, मेरे छोटे छोटे बच्चों का वास्ते तुझे आज हाय लग गई कमर में।